अंतर। वे विशेष यौगिक जो प्रकाश को अवशोषित और पुनः उत्सर्जित करते हैं जिससे जानवर चमकते हैं, बिच्छू के बाह्य कंकाल में पाए जा सकते हैं। इसीलिए वे हर जगह चमकते हैं, लेकिन उड़ने वाली गिलहरियों में वे विशेष यौगिक उनके पेट के बालों पर केंद्रित होते हैं। इसका मतलब है कि पराबैंगनी प्रकाश में उड़ने वाली गिलहरियों के पेट चमकते हैं। संदर्भ के लिए, यहाँ एक सामान्य जानवर कैसा दिखता है और यहाँ एक उड़ने वाली गिलहरी कैसी दिखती है। ये गुलाबी होती है।